माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कारीगरी है। इस मिस्त्री को तो 5 लाख नहीं 10 लाख इनाम मिलना चाहिए। देख लें, अगर ये मिस्त्री और है पाकिस्तान में तो पाकिस्तान का कर्जा 10 दिन में उतर सकता है। देख लें, बंदा बाहर आ रहा है और उसका सर कहाँ पे लग रहा है। देखें, इसको कहते हैं असल टेक्नोलॉजिया, टेक्नोलॉजिया, टेक्नोलॉजिया। देखें कितना बड़ा रैंप है, वाह क्या बात है।